अगर आप सूखी खांसी, नाक बंद और ज़ुकाम से परेशान हैं तो आप आर्बिकफ सिरप का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर डेक्सोमेथोर्फिन, क्लोरोफेनिरामाइन मैलिएट, फिनाइलएफ्रिन होता है। बात करें इसके यूज़ का तो इसका यूज़ आप सूखी खांसी में, एलर्जी से होने वाली छींक, नाक बहना और गले की खराश में, ज़ुकाम और नाक बंद होने पर कर सकते हैं। बात करें इसकी डोज की तो बड़ों में 5 ml दिन में 2 से 3 बार आप डॉक्टर की सलाह अनुसार यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सूखी खांसी, नाक बंद और ज़ुकाम से परेशान हैं तो आप आर्बिकफ सिरप का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर डेक्सोमेथोर्फिन, क्लोरोफेनिरामाइन मैलिएट, फिनाइलएफ्रिन होता है। बात करें इसके यूज़ का तो इसका यूज़ आप सूखी खांसी में, एलर्जी से होने वाली छींक, नाक बहना और गले की खराश में, ज़ुकाम और नाक बंद होने पर कर सकते हैं। बात करें इसकी डोज की तो बड़ों में 5 ml दिन में 2 से 3 बार आप डॉक्टर की सलाह अनुसार यूज़ कर सकते हैं।